अस्सलाम वालेकुम जी। मेरे पास ये ऑरेंज ब्रांड का कैट 6 का कोयल है जो कि कॉपर में है। बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी है। 305 मीटर का है, ये 1000 फिट का है। और ये ऑरेंज जो है जी श्रीलंका का ब्रांड है। ये आपके सामने मैं ये एड्रेस लिखा हुआ है, श्रीलंका का ये ब्रांड है। तो बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी है, बहुत ही ज़बरदस्त गेज है, पूरी कॉपर की तार है। ये मैं आपको खोल के दिखा रहा हूँ। ले जी, ज़बरदस्त क्वालिटी कॉपर में है जी, ज़बरदस्त क्वालिटी है। तो जिस दोस्त को ज़रूरत हो तो वो कमेंट्स के ज़रिए रब्ता कर सकता है। होलसेल में इलेक्ट्रिक की चीज़ें ख़रीदने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। बहुत शुक्रिया।